घर पर बच्चों को टेस्टी टेस्टी नाश्ता बनाकर खिलाओ। इसे बनाने के लिए पहले शकरकंद लेकर छोटा छोटा टुकड़ों में काट लो। फिर गर्म पानी में 10 मिनट तक बॉइल्ड कर लो। फिर एक कटोरी में रखकर उसमें बारीक से कटे हुए सेब डाल दो। फिर उसमें एक अंडा, नमक, 40 ग्राम मैदा डाल के अच्छे से चॉपस्टिक के मदद से मिला के रख दो। फिर फ्राइंग पैन में ऑयल स्प्रे करके थोड़ा थोड़ा डालो और फिर चॉपस्टिक के मदद से अच्छे से सेट करके उसके ऊपर काला तिल छिड़क के दोनों तरफ सुनहरा भूरा होने तक फ्राई कर लो। फिर रेडी हो जाएंगे हमारे टेस्टी टेस्टी नाश्ता। मेरी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक सब्सक्राइब करके जाना।